ये चेक कराता हूँ मीनवाइल अपना रीसेट प्रोजेक्ट खैबर। लास्ट आपने देखा होगा जंग का हाल। अब ये इसका नया हाल चेक करें आप। इसकी जो वाइपर ट्रे थी, जो फायरवॉल थी सामने, चेक दैट आउट माशाल्लाह। अब इसकी आहिस्ता आहिस्ता चीज़ें फिट करते जा रहे हैं और पेंट, जो चीज़ें इसकी पुरानी फिट होनी है वो पेंट होती जा रही हैं, अलग अलग इंडिविजुअली फिट होती जा रही हैं। सिमिलरली दिस साइड ऑल्सो फिनोमिनल माशाल्लाह। और ये जो जो डैशबोर्ड के पीछे के एरिया का फायरवॉल है वो भी सारा पेंट हो गया, ताकि उसके ऊपर हमने इसकी अपनी जो इंस्टॉलेशन थी वो सारी फिट कर दी है। और अब उसके ऊपर इलेक्ट्रिकल काम और फिर आहिस्ता आहिस्ता HVAC यूनिट वगैरह चीज़ें। क्या हाल है मुनीब? और मुनीब पे ये इंजन वे प्रेप भी हो गया था और इंजन वे की फिटमेंट भी स्टार्ट हो गई है। माउंट साउंड भी आ गए, गुड शो, पाइप भी कनेक्ट हो गया है। इसके वैक्यूम स्विचेस को भी प्रॉपर कर, इसको टाइट या बांध, ये तार खोल, काट के लगा दे पाइप। लेकिन ये वैक्यूम है ना, ये AC का आइडल अप है ना, तो इसके ऊपर टाई क्लिप बांध दे जस्ट इन केस। हटाओ यार चाय का कप यार, तैयार होती हुई गाड़ियों पे चाय के कप रख रहे हो यार। सही सीन पे क्लीनिंग आ रही है माशाल्लाह, सफाइयाँ आलो आ रही हैं। डैश अंदर से अभी दूर है थोड़ा सा, लेकिन फायरवॉल प्रेप कर दिया, चढ़ने को बिल्कुल तैयार है डैश। इसका असल में हीटर कोर जो है वो ख़राब है, तो बेसिकली इंतज़ार हो रहा है हीटर कोर का हल होने पे, कि उसका हीटर कोर नया मिल नहीं रहा। पुराने जो मिल रहे हैं वो रिपेयर मिल रहे हैं, तो फिर वी थॉट हम अपना क्यों ना करा लें रिपेयर यार, इतनी सारी। और ये साथ अपनी फाइनल लास्ट आज शो कंप्लीट कर रहे हैं। बेंचिंग भी कंप्लीट कर दिया साथ में, एक्सीडेंट भी हुआ था वो भी हो गया सही। जेंट वर्क के साथ मीनवेल कंप्लीट कर लिया, मैकेनिकली कंप्लीट कर लेंगे गाड़ी को, मैकेनिकली रेडी हो जाएगी। फेंडर एप्रन्स को इसको भी ऑफ वाइट पेंट कर देंगे और फिर फेंडर चला देंगे। फिर वी विल गेट टू टेस्ट ड्राइविंग दिस कार। फिर गेम शुरू हो जाएगा, टेस्ट ड्राइव बिल्कुल फिटनेस हो जाए, एग्जॉस्ट सिस्टम ये वो हर चीज़ बिल्कुल सही हो,
तो फिर उसके बाद पहुँचेंगे। अभी नहीं, काम होने दो, वीडियो वीडियो बना रहा हूँ।